एक दिन अचानक एक बहुत बड़ा तोता एक शांत से गांव में आ गया। गांव वाले डर गए और एक आदमी ने उसे रस्सी से पकड़कर एक पिंजरे में बंद कर दिया। बेचारा तोता भूख से तड़पने लगा और धीरे धीरे रोने लगा। कुछ दिन बाद दूर जंगल से एक विशाल बतख गांव में आई। उसने देखा कि उसका दोस्त तोता पिंजरे में कैद है। बतख ने मजबूती से पिंजरा तोड़ा और तोते को बाहर निकाल लिया। दोनों ने एक दूसरे को देखा और फिर गांव वालों से बचते हुए खेतों के रास्ते भाग निकले। लेकिन थोड़ी देर बाद दोनों एक पेड़ के नीचे बैठकर फिर से रोने लगे। क्यों? क्योंकि किसी ने उनके चैनल को लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया।